अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको प्लेट को रिपेयर करने का तरीका आपको सिखाएंगे। ये प्लेट आप देख रहे हैं, इसके ये रेक्टिफायर जो हैं वो उतर गए थे। तो ये देख रहे हैं, ये 4 पॉइंट निकल रहे हैं इसमें से, ये 4 पॉइंट। अब हम इसके साथ ये लगाएंगे। ये देख रहे हैं, ये हमने टांगे लगा ली हैं। ये जो सफ़ेद लाइन इसके ऊपर होती है, ये हमने इस साइड पर की हुई है तीनों की। इधर हम इससे इधर टेप लगा लेते हैं। देख